चड्ढा समझाओ इसे, समझाओ। ऐसे खिलौने बाजार में बहुत बिकते हैं। ये क्या हुआ दुकान पे? अरे बाबा अरे यार क्यों सिर्फ नाम से ही हिला डाला ना। क्यों मारे? Enemy down. Enemy. हाँ भाई कैसी लगी आगे स्वाद। Watch out. हमें बचा ना बस क्या वाला बस मस्त जोक मारा